ऋषिकेश में रिवर राफ्टिंग नहीं की तो कुछ नहीं किया। ऋषिकेश फेमस है इस थ्रिलिंग एक्टिविटी के लिए और अभी इसका बेस्ट सीजन भी चल रहा है। आइए देखते हैं यहाँ के 4 राफ्टिंग रूट्स जहाँ आप ये एक्टिविटी कर सकते हैं। फर्स्ट है ब्रह्मपुरी क्लब हाउस जो 9 किलोमीटर लंबा है और इजी भी। नेक्स्ट है शिवपुरी जो 16 किलोमीटर लंबा है और इजी भी है। थर्ड है मरीन ड्राइव जो एक मॉडरेट राफ्टिंग एक्सपीरियंस देता है पूरे 26 किलोमीटर तक। और लास्टली अगर आप डिफिकल्ट लेवल पर ये करना चाहते हैं और एक्सपर्ट भी हैं तो कॉर्डियाला की 35 किलोमीटर लंबी राफ्टिंग आपके लिए परफेक्ट है।